आप देख रहे हैं 7 न्यूज छत्तीसगढ़, खबरें छत्तीसगढ़ की। मॉक ड्रिल। सारंगढ़ बस स्टैंड में मिला संदिग्ध बैग, बम डिस्पोजल टीम ने की कार्रवाई, सुरक्षा घेरा बनाकर बाहर निकाला। सारंगढ़ बिलाईगढ़। सारंगढ़ नगर के हृदय स्थल बस स्टैंड के पास नगर पालिका के द्वारा निर्मित रेन बसेरा अर्थात आम आदमियों के लिए कम कीमत पर रहने की ठहरने की व्यवस्था शासन के द्वारा करवाई गई है, जहां आज दोपहर 1 बजे के आसपास सारंगढ़ पुलिस द्वारा मॉक ड्रिल अभ्यास किया गया। अर्थात मॉक ड्रिल एक ऐसा अभ्यास होता है जिसमें युद्ध, प्राकृतिक आपदा या अन्य आपातकालीन स्थितियों को नकली रूप में दोहराया जाता है ताकि लोगों को इन स्थितियों से निपटने की तैयारी कराई जा सके। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों की प्रतिक्रिया का मूल्यांकन करना और उनकी सुरक्षा के लिए आवश्यक कदम उठाने की क्षमता बढ़ाना है।